विटामिन सी एक महत्वपूर्ण पोषक तत्व है जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत बनाता है। यह शरीर में एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है और त्वचा की सेहत के लिए भी जरूरी है। विटामिन सी की कमी से शरीर में कई प्रकार की स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं, जैसे स्कर्वी। यह शरीर में लोहे के अवशोषण में मदद करता है और घाव भरने की प्रक्रिया को तेज करता है। विटामिन सी को प्राकृतिक स्रोतों से लेना हमेशा सबसे अच्छा होता है, जैसे कि फल और सब्जियां। यह तनाव को कम करने में भी सहायता करता है और मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है।